हेलो दोस्तों, एक इंस्ट्रक्शन में आपका स्वागत है। दोस्तों ये हमारे भोले भैया देखिए कॉलम पे चढ़ गए हैं वाटर लेवल करने की वेस के लिए। और ये देखिए ऐसे करके वाटर लेवल कर रहे हैं ये लोग। और ये कुमार चंद देख रहे हैं यहाँ पर ऐसे करके। कहाँ पर है भाई कुमार चंद?